अगर आप भी एक एडिटर हो तो आपको पता होना चाहिए कि वीडियो से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसका साउंड स्ट्रेचेस। क्योंकि लोग तो ब्लैक स्क्रीन को भी देख लेते हैं अगर उस पर साउंड अच्छा होता है तो पहली बात तो साउंड इफेक्ट को यूज करके आप अपनी वीडियो काफी ज्यादा इंपैक्टफुल बना सकते हो जिससे कि हमारे व्यूज काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। बट मेन चीज आती है कि हम साउंड इफेक्ट ढूंढते कहाँ से, क्योंकि बहुत प्रकार के साउंड इफेक्ट्स होते हैं जैसे कि पुशेस, राइजर्स, इम्पैक्ट्स या फिर हिट्स और बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हमारे होते हैं। एंड आपको उनकी बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी, मैं सारे को इकट्ठा करके एक फोल्डर के अंदर डाल चुका हूँ। एंड अगर आप वो डाउनलोड करना चाहते हो तो जस्ट आपको हमारे पेज को फॉलो करके कमेंट में SFX टाइप कर देना है। फोल्डर के लिंक मैं आपको DM कर दूंगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फॉर मोर।